मैं मनोज देवदत्त गालिब के शहर आगरा से एक मतले से शुरुआत करूंगा। मैंने माँ पे लिखा था, बड़ा प्यारा मतला है। कम उम्र में मैंने हमेशा ज्ञान ज्यादा रखा। कम उम्र में मैंने हमेशा ज्ञान ज्यादा रखा, बस इसलिए भी मैंने माँ का ध्यान ज्यादा रखा। बहुत बहुत शुक्रिया। एक मतला और एक शेर। दिल और जान से नहीं गया है, फिर इस मकान से नहीं गया है। दिल और जान से नहीं गया है, फिर इस मकान से नहीं गया है। अब वो नजर मिला नहीं रहा, यानी कि शान से नहीं गया है। यानी कि शान से नहीं गया है। कुंडल उतार तो दिया है कान से, कुंडल उतार तो दिया है, पर छेद कान से नहीं गया है। एक गजल के चंद असार और। किसी का भी कभी होता नहीं था मैं, किसी के भी लिए रोता नहीं था मैं। हुआ उसका असर कुछ इस कदर मुझ पर, बिना उसके कभी सोता नहीं था मैं। बिना उसके कभी सोता नहीं था मैं। कभी फ्री कुछ नहीं पाया यहाँ मैंने, कभी फ्री कुछ नहीं पाया यहाँ मैंने। तभी कुछ कभी खोता नहीं था मैं। तुम्हारा ही कहा बोले नहीं होगा, तुम्हारा ही कहा बोले नहीं होगा। तुम्हारा तो कभी तोता नहीं था मैं, तुम्हारा तो कभी तोता नहीं था मैं। तुम्हें मिला हूँ जब से ऐसा हो गया हूँ, तुम्हें मिला हूँ जब से ऐसा हो गया हूँ। नहीं ऐसा कभी होता नहीं था मैं। एक मुसलसल गजल आप सबकी नजर करता हूँ, उस पर और उसके दोस्तों के ऊपर गजल है। अब तारे दोस्त हैं उसके ही, अब तारे दोस्त हैं उसके ही, फिर सारे दोस्त हैं उसके ही। अब तारे दोस्त हैं उसके ही, फिर सारे दोस्त हैं उसके ही। उससे गुस्सा कब होते हैं बेचारे दोस्त हैं उसके ही, उससे गुस्सा कब होते हैं बेचारे दोस्त हैं उसके ही। जितनी मीठी है वो, जितनी मीठी है वो, फिर भी सब खारे दोस्त हैं उसके ही। कितनी मीठी है वो, फिर भी सब खारे दोस्त हैं उसके ही। सबके हिस्सों का जीती है, सब हारे दोस्त हैं उसके ही। कितनी गोरी है वो, फिर भी सब कारे दोस्त हैं उसके ही। एक गजल के चंद असार और। जब उठा के वो नजर देखेंगे, जब उठा के वो नजर देखेंगे, क्या पता फिर किस कदर देखेंगे। आस की तो बेखबर होती है, आस की तो बेखबर होती है, होके हम भी बेखबर देखेंगे, होके हम भी बेखबर देखेंगे। चांद इतनी पास से कब देखा, चांद इतनी पास से कब देखा, पर कभी तेरी कमर देखेंगे, पर कभी तेरी कमर देखेंगे। काम जब कोई दबाई ना करे, फिर दुआ का हम असर देखेंगे। जब उठाकर वो नजर देखेंगे, क्या पता फिर किस कदर देखेंगे। एक मतला और एक शेर और, उसके बाद बता लूंगा। सूरज बिना ताप के ही अधूरा है, सूरज बिना ताप के ही अधूरा है, बच्चा बिना बाप के ही अधूरा है। अगले शेर में अपना और आपका रिश्ता समझाऊंगा, तो उसकी गहराई को समझने की कोशिश करना। सूरज बिना ताप के ही अधूरा है, बच्चा बिना बाप के ही अधूरा है। अब एक से तो बना है नहीं ये हम, अब एक से तो बना है नहीं ये हम, और ये हम बिना आपके ही अधूरा है। बहुत बहुत शुक्रिया।